नमस्कार, कैसे हैं आप सब। मैं बीडी सिंह। तो आज बात करते हैं कफ सिरप के बारे में, यानी एक ड्रग के बारे में जो एक दवा है, लेकिन आज जहर बन चुका है, बच्चों के लिए जानलेवा साबित हो चुका है। आज इसी के बारे में बात करेंगे। इस कफ सिरप को पीने के चलते भारत समेत गाम्बिया तक लगभग 80 बच्चों की जानें जा चुकी है। भारत के जम्मू में रामनगर में इस दवा के चलते, इस कफ सिरप के चलते 12 बच्चों की जानें जा चुकी है। आप लोग जानते हैं कि पश्चिमी अफ्रीकी देश गाम्बिया से लेकर भारत की दूरी लगभग 10,000 किलोमीटर है। तो सबसे पहले जानेंगे कि गाम्बिया के लोग या पश्चिमी अफ्रीकी देश भारत से दवा क्यों खरीदते हैं। साथ में जानेंगे कि इस कफ सिरप को बनाने वाली कंपनी का नाम क्या है, कंपनी का मालिक का क्या नाम है, और साथ में जानेंगे कि 9 जुलाई 2023 की इंटरव्यू में भारत के केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया का इस जहरीले कफ सिरप के बारे में क्या बयान आया, और इस बयान के बाद गाम्बिया का लोगों का भारत के प्रति क्या प्रतिक्रिया देखने की मिली। आज इसी के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि इस सिरप में डाई इथिलीन ग्लाइकोल और इथिलीन ग्लाइकोल की मात्रा अस्वीकार्य बताया गया है। इस कफ सिरप को बनाने वाली कंपनी का नाम है मेडन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड, जो भारत की कंपनी है, और इस कंपनी का मालिक का नाम है पुरुषोत्तम गोयल। जब भारत ने इस कफ सिरप को पश्चिमी अफ्रीकी देश में निर्यात किया, निर्यात करने के बाद गाम्बिया के लोग और भारत के लोग इस सिरप को बच्चों को पिलाते हैं, तो बच्चों को पेशाब न होना, शरीर में सूजन, गुर्दे में खराबी और माथा में दर्द, बुखार इत्यादि और भूख न लगना, इस तरह के लक्षण देखने को मिलते हैं। ये लक्षण भारत के जम्मू में रामनगर में देखने को मिलती है, साथ में गाम्बिया के बच्चों को भी देखने को मिलती है। इन बच्चों की उम्र 2 से 5 साल के बताई जाती है। इस लक्षण को देखने के बाद गाम्बिया के लोगों ने, यानी पश्चिमी अफ्रीकी देश के लोगों ने WHO को इस सैंपल को देते हैं, और इस सैंपल को WHO जांच करके बताती है, तो साफ पता चलता है कि इसमें जो डाई एथिलीन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल की जो मात्रा है अस्वीकार्य है। WHO ने इसे रिजेक्ट कर दिया, यानी ये जो सिरप है बच्चों के देने लायक नहीं है, इससे पिलाने से बच्चों की मौत हो सकती है। WHO को रिजेक्ट करने के बाद यह खबर तेजी से फैलती है, और गाम्बिया के लोगों ने इस सिरप को विरोध करते हैं, और इस मैन्युफैक्चर कंपनी के प्रति विरोध प्रदर्शन करते हैं, नोटिस जारी करते हैं, और अपने अदालत में केस भी करते हैं, अपने देश की अदालत में केस भी करते हैं, और मानवाधिकार को भी ये लोग खबर देते हैं कि इस तरह की भारत में कंपनी गलत दवाओं का निर्माण कर रही है, जिसके चलते हमारे देश के बच्चों की मृत्यु होते जा रही है। WHO के रिजेक्टेड के बाद मेडल फार्मास्यूटिकल कंपनी के मालिक पुरुषोत्तम गोयल ने इस सिरप को बनाने की जो क्रिया होती है या प्रोसेस होती है, स्टॉप नहीं किया, बंद नहीं किया। वह सिरप बनाते रहा और सिरप को एक देश से दूसरे देश निर्यात करते रहा, जिसके कारण बच्चों की संख्या बढ़कर 80 हो जाती है। जब 9 जुलाई 2023 को मनसुख मांडविया के द्वारा बयान लिया जाता है, तो उनका कहना था कि इस कफ सिरप का सैंपल मैंने खुद जांच करवाया है, और पुरुषोत्तम गोयल का कहना था कि मैंने सिर्फ बच्चों की जान बचाने के लिए बनाया है, किसी बच्चों की जान लेने के लिए बनाया नहीं है। और भारत में इस ड्रग यानी इस सिरप को जांच जब कराया गया, इसमें पाया गया कि डाई इथिलीन ग्लाइकोल या इथिलीन ग्लाइकोल का परसेंटेज 34% सही है, यानी ये सिरप को पिलाने से कोई दिक्कतें नहीं होती है। लेकिन यही सिरप को WHO या गाम्बिया के
लैब में जांच कराया गया तो पाया गया कि यह अस्वीकार्य है। इन दोनों को देखकर दोनों देश के बीच मतभेद है, लोगों के बीच और दवा कंपनी के बीच मतभेद है, और जिससे लेकर इस कंपनी के ऊपर नोटिस है, और नोटिस के बाद भी इस कंपनी को कोर्ट में जाना पड़ा, और कोर्ट में केस लड़ने के बाद इस कंपनी को कोर्ट से इस मॉडर्न फार्मास्यूटिकल लिमिटेड को दवा बनाने के लिए फिर से आदेश मिल जाता है। ये कंपनी दवा बना रही है, और पश्चिमी अफ्रीकी देश का यह आरोप है कि हमारे बच्चों का जान भारत के फार्मास्यूटिकल कंपनी ने ली है, यानी बच्चों का जान लेने का श्रेय डायरेक्ट भारत के फार्मास्यूटिकल कंपनियों पर ठहराता है। ये थी कफ सिरप की कहानी, जो गाम्बिया सहित भारत तक के बच्चों की जान ली। और इसमें क्या सही है क्या गलत है, ये मामला कोर्ट में है। आगे क्या होती है इसके बारे में आगे जानकारी देंगे। अब जानते हैं कि पश्चिमी अफ्रीकी देश भारत से मेडिसिन क्यों लेते हैं। भारत से मेडिसिन इसलिए लेते हैं कि और देश के अलावा भारत का मेडिसिन सस्ता होता है, और सस्ता होने के बावजूद भी इन पश्चिमी अफ्रीकी देशों को सही मूल्य पर, कम मूल्य पर और प्रचुर मात्रा में मेडिसिन उपलब्ध हो जाती है। इसलिए ये देश भारत से मेडिसिन लेना प्रीफर करते हैं, पसंद करते हैं। अब जानते हैं यदि कोई भी व्यक्ति या किसी व्यक्ति को मेडिसिन की आवश्यकता होती है तो उन्हें किन बातों की ध्यान होनी चाहिए। तो आइए जानते हैं कि किन किन बातों पर ध्यान होना चाहिए। यदि आप किसी मेडिकल स्टोर से दवा ले रहे हैं तो वो मेडिकल स्टोर विश्वासित होना चाहिए, या उसका रिव्यू देखना चाहिए कि इसका रिव्यू क्या है, इसका स्थिति क्या है। उसके बाद उस दुकान से मेडिसिन लेना चाहिए। साथ में ही मेडिसिन का ब्रांड देखना चाहिए, किस कंपनी का बना हुआ है, किस देश का बना हुआ है, इस तरह का देखना चाहिए। साथ में दवा लेने समय उस कंपनी का क्या रिव्यू है इत्यादि देखना चाहिए। इतना लोगों के पास टाइम नहीं होता है कि उस दवा के बारे में जानकारी लें, लेकिन लोगों को चाहिए कि दवा को सही से रिव्यू, कंपनी और मैन्युफैक्चरिंग एक्सपायरी डेट देखकर लेना चाहिए, और साथ में बिल लेना चाहिए। अब आते हैं कि यदि दवा लेने के बाद या दवा लेने समय समझ नहीं आती है तो डॉक्टर से मिलकर अच्छी दवा को लेना चाहिए। दवा लेने के बाद यदि आपको किसी प्रकार की दिक्कतें हो रही हैं तो दवा को खाना बंद कर दें या लेना बंद कर दें, और उसके बाद उस ड्रग स्टोर में आकर कंप्लेन कर सकते हैं या डॉक्टर से मिल सकते हैं। ये थी ड्रग लेने की तरीका और ड्रग के बारे में जानकारी। और ड्रग लेने से पहले आप कंपनी के बारे में जरूर जानें, ब्रांडिंग के बारे में जरूर जानें, ताकि आपको सही दवा का जानकारी हो, सही मेडिसिन को उपलब्ध हो सके और मेडिसिन खाकर आप सही हो सके।